हेलो दोस्तों, जो भी 6 जनरेशन के अबव 7 जनरेशन, 8 जनरेशन, 9, 10 एंड 11 एंड 12 जनरेशन के जो भी लेटेस्ट जनरेशन के लैपटॉप हैं, उनमें मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम जो कि हम देखते हैं सडनली हमारा लैपटॉप या तो डायरेक्ट ऑफ होता है या तो अपडेट में बंद हो जाता है, जिसकी वजह से दोस्तों जब हम हमारे लैपटॉप को ऑन करते हैं तो यहाँ बिल्कुल भी पावर ऑन नहीं होता है। सो दोस्तों, यहाँ प्रॉब्लम हमारे सिस्टम में क्यों आती है दोस्तों? बिकॉज यदि आपका लैपटॉप अपडेट में ऑफ हुआ है तो यहाँ रीसेट जो कि सीमोस जो कि न्यू जनरेशन के लैपटॉप अभी आ रहे हैं उनमें सीमोस बैटरी न देते हुए उसका रीसेट मेन पावर बैटरी से ही हुआ होता है। तो जिसकी वजह से वहाँ रीसेट ना होने की वजह से हमारा लैपटॉप पावर ऑन नहीं होता है। सो दोस्तों, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें दोस्तों? इसके लिए अपने लैपटॉप को बैक पैनल को ओपन करें। बैक पैनल के सारे स्क्रू ओपन कर ले। देन दोस्तों, बैक पैनल ओपन होते ही आप देखेंगे आपके लैपटॉप में जो न्यू जनरेशन के लैपटॉप आ रहा है उनमें इंटरनल बैटरी लगी हुई होती है, जिसके कनेक्शन इस तरीके से लगे हुए होते हैं। दोस्तों, यहाँ मोस्ट इम्पोर्टेंट आपको बी केयरफुली, बिकॉज ये बहुत ही नाजुक इसका कनेक्टर होता है। केयरफुली इसके लॉक को प्लग आउट करें। देन इसे प्लग इन कर दे। दोस्तों, जब आप आपकी बैटरी को कुछ सेकंड के लिए प्लग आउट करते हैं तो आपका लैपटॉप ऑटो रिस्टार्ट ले लेता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपके लैपटॉप की लाइट भी ब्लिंक होने लग गई है और दोस्तों आपका लैपटॉप रिस्टार्ट होके ऑन होने की कंडीशन में आ जाएगा। इस तरीके से आप आपके डेड लैपटॉप या नो पावर ऑन लैपटॉप, जो आपका लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है, तो आप इसे इस तरीके से रीसेट करके चेक कर सकते हैं कि यहाँ प्रॉब्लम आपके लैपटॉप में भी तो नहीं आ रही। दोस्तों, इसी तरह आसान एंड यूनिक ट्रिक सीखने के लिए हमारे साथ बने रहे। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर एंड यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करना ना भूले। थैंक्स फॉर वॉचिंग।